सो गाइज हमारे बर्ड्स के लिए हरी सब्जी उतनी ही ज़्यादा ज़रूरी होती है जितनी कि हमारे लिए। दोस्तों आज मैं हरी सब्जी लेकर ये पहुंच गया था अपनी कॉलोनी के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये ग्रीन फूड था और बर्ड्स इस पे आकर बैठ रहे थे, वैसे खाना स्टार्ट कर रहे थे मेरे हाथ में ही। तो मैंने सोचा क्यों ना इनको फटाक से ग्रीन फूड प्रोवाइड कर दिया जाए। तो फटाफट से मैंने ये ग्रीन फूड यहाँ पर दोस्तों एक गड्डी को खोल दिया था। मेथी की भाजी की ये गड्डी थी और यहाँ पर खोलने के बाद मेथी की भाजी को हम थोड़ा दूर जाकर बैठ गए। उसके बाद गाइज आप देख सकते हैं बर्ड्स एक एक करके यहाँ पर से खाना स्टार्ट कर दिए हैं और थोड़ी ही देर के बाद यहाँ पर बहुत सारे बर्ड्स की भीड़ लग चुकी है और कितने शौक से ये मेथी